हमारी ये खूबसूरत दुनिया आखिर इन जानवरों को कैसी दिखाई देती है? सबसे पहले हिरन, जो सलमान खान का फेवरेट है, जो अंधेरे में बहुत अच्छे तरह से देख सकते हैं, लेकिन इन्हें लाल और ऑरेंज कलर नहीं दिखाई देता। नेक्स्ट है मक्खी, जिनकी आंखों से देखने पर आपको थोड़ा अजीब लग सकता है, क्योंकि इन्हें दुनिया कुछ ऐसी दिखाई देती है मानो जैसे सब कुछ हैंग हो गया हो। नेक्स्ट मेंढक, इन्हें सिर्फ वही चीज दिखाई देती है जो हिलती डोलती है, मतलब जब तक कोई शिकार हिलेगा नहीं तब तक इन्हें कुछ भी नहीं दिखेगा। और हमारे गाँव में मेंढक को मुड़का बोलते हैं, और आपके यहाँ क्या बोलते हैं? नेक्स्ट कबूतर, इनकी आंखों का तो कोई जवाब ही नहीं। जैसे हम लोगों को ये सिर्फ रोड ही दिख रही है, लेकिन एक कबूतर रोड के साथ साथ उनके क्रैक्स भी बड़ी आसानी से देख पाते हैं। नेक्स्ट है घोड़ा, इन्हें दुनिया कुछ ऐसी दिखाई देती है क्योंकि इनकी आंखों की लोकेशन की वजह से सामने की चीज इन्हें नहीं दिखती।